दोस्तों, मैं रमेश कुमार। आज हम रिपेयरिंग करेंगे एक कैशियो कीबोर्ड, जिसमें एक स्पीकर में आवाज़ आती है और एक में नहीं आती है। तो ये देखिए, एक में ही आवाज़ आ रही है, दूसरे में आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसी को हम आज रिपेयरिंग करेंगे। तो चलिए इसे खोलते हैं पहले। ये देखिए दोस्तों, इसका वायर टूटा हुआ था, इसीलिए आवाज़ नहीं आ रही थी। तो वायर हम वापस जॉइंट कर देते हैं। ये लीजिए दोस्तों, आवाज़ शुरू हो गई है दोनों में। थैंक यू वेरी मच वीडियो को देखने के लिए। वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू।